स्वागत है आपके अपने ही चैनल बिहारी हेल्थ टिप्स में। तो चलिए हम आज इस वीडियो के अंदर चर्चा करेंगे कि अभी के जो मौसम है, इस मौसम में थोड़ा-सा भी भीगने के कारण या फ्रिज का पानी पी लेने के कारण या कोल्ड ड्रिंक का सेवन करने के कारण गला दर्द, नाक बहना, बुखार की तरह मियाज हो जाना या थोड़ा माथा दर्द करने लग जा रहा है। तो इस समस्या को तुरंत इलाज पाने के लिए आपको सबसे पहले अपने घरेलू उपचार आप गुनगुने पानी का सेवन करें और मॉर्निंग में ब्रश करने के बाद आप 2-3 तुलसी का पत्ता लें और उसको चबा कर के खाएँ। इससे आपको इसमें बहुत ही ज़्यादा लाभ मिलेगी। जय हिंद।